झारखंड की गोद में बसा एक छोटा लेकिन बेहद खूबसूरत शहर रामगढ़, जहां हर रास्ता ले जाता है प्रकृति की गोद में। हरियाली से ढकी वादियां, छोटे छोटे झरने जो चुपचाप बहती हो, जैसे प्रकृति खुद संगीत रच रही हो। रामगढ़ सिर्फ एक शहर नहीं, ये है शांति का एहसास। हर कोने में छुपी है एक नई कहानी, कभी झरनों की कलकल ध्वनि में तो कभी पहाड़ियों की चुप्पी में। यहाँ की मिट्टी में है अपनापन और आसमान में है खुला सा सुकून। हर सुबह सूरज की पहली किरण जब पहाड़ियों से टकराती है तो लगता है मानो पूरा शहर जाग उठा हो किसी एक नए सपने के साथ, जहाँ हर झरना गीत गाता है और हर मोड़ पर मिलती है प्रकृति की एक नई झलक। अपना रामगढ़।